हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। तो आज हम करेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 5 का अध्याय 14 पश्चाताप लेख। तो आज हम क्या करेंगे? लेख। अध्ययन से पूर्व, बिफोर स्टडी। तो बच्चों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये एक क्लासरूम है जहाँ पे टीचर है और कुछ बच्चे हैं। चलिए देखते हैं वो आपस में क्या बातें कर रहे हैं। तो बच्चों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक क्लासरूम है जहाँ पे बच्चे हैं और टीचर है। आइए देखते हैं वो क्या बात कर रहे हैं। और उससे पहले हम देखते हैं कि क्लासरूम के ब्लैक बोर्ड पर क्या लिखा है। अब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। बच्चों, आज किस किस ने अपना काम समय पर पूरा किया? गुरुजी, थोड़ा सा बचा हुआ है। बच्चों, हमें अपना कार्य समय पर पूरा कर लेना चाहिए, नहीं तो बाद में पछताना पड़ता है। तो बच्चों, टीचर क्या समझा रहे हैं बच्चों को कि हमें अपना काम हमेशा समय से पूरा करना चाहिए, वरना हमें पछताना पड़ सकता है। और ये जो ब्लैक बोर्ड पर वाक्य लिखा है, इसका भी यही अर्थ है कि अब पछताने से क्या हुआ जब चिड़िया चुग गई खेत, यानी कि समय बीत गया, अब पछताने से क्या ही फायदा। लेख परिचय, आर्टिकल प्रीव्यू। अपनी गलती को स्वीकारना भी व्यक्तित्व का एक गुण है। तो हम क्या जानेंगे बच्चों इस पाठ में कि अपनी गलती को मान लेना भी एक गुण है। कठिन शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स। चित्रकथा, फैक्ट्री, क्लिप, पश्चाताप, दरवाजा, ऑफिस। जैसे ही दरवाजे की घंटी बजी, मैं तुरंत भागते हुई पहुंची, क्योंकि मैं जानती थी कि नासिरा का नौकर कुन्नू ही होगा। उसने मुझे बताया था कि कल चित्रकथा की पुस्तक लेकर 10 बजे कुन्नू को भेजेगी, ताकि मैं आज आराम से चित्रकथा को आनंद के साथ पढ़ सकूं। तो बच्चों, यहाँ पे क्या बात चल रही है? जो लेखिका है वो चित्रकथा पढ़ने के लिए बड़ी ही एक्साइटेड है, और जैसी उसकी डोरबेल बजती है वो तुरंत भागते हुए जाती है, क्योंकि उसकी दोस्त ने अपने नौकर कुन्नू के हाथों उसके लिए चित्रकथा भेजी है, ताकि वो उन्हें आराम से पढ़ सके और आनंद ले सके। नासिरा मेरी सबसे पक्की और अच्छी सहेली है। उसके पापा की बड़ी फैक्ट्री है, वो बड़े रईस हैं। सभी नई चित्रकथाएं उसके पापा उसे लाकर देते हैं। मेरा क्या, मेरे पापा तो एक ऑफिस में क्लर्क हैं। चित्रकथा तो क्या, कोई अच्छा पेन तक लाकर नहीं देते हैं, जबकि कक्षा में सभी बच्चे अच्छे अच्छे पेन लाते हैं। पर नासिरा मुझे सबसे ज्यादा प्यार करती है। पता है क्यों? कक्षा में मेरे सबसे ज्यादा अंक आते हैं। तो बच्चों, फिर क्या वो बताती है कि नासिरा जो है वो उसकी सबसे अच्छी दोस्त है, और साथ ही में नासिरा जो है बहुत ही रईस है, यानी कि वो अमीर है, क्योंकि उसके पापा की एक फैक्ट्री है। और जो लेखिका है उसके पापा बस ऑफिस में एक क्लर्क है। और रिपीट, जिस तरह क्लास में सारे बच्चों के पास अच्छे अच्छे पेन होते हैं, उस तरह के पेन जो है लेखिका के पास नहीं होते। और नासिरा जो लेखिका को इतना पसंद करती है, वो इसलिए पसंद करती है क्योंकि लेखिका के क्लास में सबसे अच्छे नंबर आते हैं। यही सोचते हुए जैसे ही मैंने दरवाजा खोला, सचमुच कुन्नू मेरे लिए 4 चित्रकथाएं लाया था। जैसे ही मैं चित्रकथाएं लेकर वापस मुड़ी, कुन्नू वापस चला गया। अचानक दरवाजे की तरफ मेरी निगाह गई। मैंने देखा एक 50 का करारा नोट पड़ा था। मैंने चुपचाप नोट को उठाकर चित्रकथा के बीच में रख लिया और अंदर आकर अपनी दूसरी किताबों के बीच छिपा दिया। तो बच्चों, जब कुन्नू लेखिका के घर आया उसको चित्रकथाएं देने के लिए, तो उसकी जेब से 50 का नोट गिर गया, जिसका उसने ध्यान नहीं दिया। और लेखिका ने वो नोट देखा और उस नोट को उठा के अपने पास रख लिया। मैं चित्रकथा पढ़ने बैठ गई, पर आज चित्रकथा में कुछ आनंद नहीं आ रहा था, क्योंकि मेरा ध्यान नोट में ही लगा हुआ था और मन ही मन इस नोट का हिसाब लगा रही थी। तभी एक ख्याल आया कि मैं बाजार से बढ़िया पेन खरीदूंगी, उसके बाद मैं सोडा पानी पीऊंगी, बचे हुए पैसों से अपने बालों के लिए एक सुंदर क्लिप खरीदूंगी, जैसे कक्षा में नासिरा और मोनिका लगाकर आती हैं। तो बच्चों, वो चित्रकथा पढ़ने तो बैठ गई, लेकिन उसका मन जो है 50 के नोट पे ही लगा हुआ था।
फिर उसने सोचा कि वो क्या क्या करेगी 50 के नोट के साथ। पहले वो पेन खरीदेगी, फिर वो सोडा पानी पिएगी और उसके बाद क्या है वो सुंदर सुंदर क्लिप खरीदेगी जैसे कि उसके दोस्त लगा कर आते हैं। सोचते सोचते न जाने कब और कैसे मेरी आंख लग गई। घंटे भर बाद सोकर उठी तो मम्मी ने बताया कि नासिरा का नौकर आया था। चेहरे से बहुत परेशान दिख रहा था। उसे नासिरा के पापा ने लौटते समय बाजार से दूध और एक बिस्कुट का पैकेट लाने को कहा था, पर बेचारे कुन्नू से 50 का नोट कहीं गिर गया जो उन्होंने नासिरा को दिया था। तो बच्चों, लेखिका जो है अपने ही ख्यालों में सोचते सोचते उसकी आंख लग गई और वो सो गई। लेकिन जब वो उठी तो उसकी माँ ने बताया कि नासिरा का नौकर जब यहाँ आया था उसके जो है हाथ से 50 का नोट गुम हो गया, जो कि नासिरा के पिताजी ने दिया था उसे दूध और बिस्किट लाने के लिए। और जो नासिरा का नौकर है कुन्नू, वो बेहद ही परेशान है। मैं चुपचाप सुनती रही। मैंने सोचा उन्हें क्या फर्क पड़ता है, वे एक और 50 का नोट कुन्नू को देंगे और कहेंगे जाओ ये सामान ले आओ। पर तभी मम्मी ने बताया कि बेटी, ये बड़े लोग अक्सर दिल के छोटे होते हैं। कुन्नू बता रहा था कि उसकी बात का नासिरा के पापा कभी यकीन नहीं करेंगे और उसे थप्पड़ मारकर बाहर कर देंगे। तो बच्चों, फिर लेखिका सोचती है कि क्या ही फर्क पड़ता है, नासिरा के पिताजी कुन्नू को एक और 50 का नोट दे देंगे और सामान लाने के लिए कह देंगे। लेकिन उसकी माँ समझाती है कि बेटा, बड़े लोग दिल के बहुत ही छोटे होते हैं, वो कभी भी कुन्नू की बात का यकीन नहीं करेंगे और उसे थप्पड़ मारकर घर से बाहर निकाल देंगे। चिल्लाने की आवाज सुनकर मैं दरवाजे की तरफ दौड़ी। भय के मारे मेरे रोंगटे खड़े हो गए। तभी मैं नासिरा के घर की ओर भागी। 50 का नोट भी मेरी मुट्ठी में दबा हुआ था। तो बच्चों, उसी वक्त जो है लेखिका ने चिल्लाने की आवाज सुनी, जिसकी वजह से वो डर गई और वो तुरंत ही नासिरा के घर की ओर भागी 50 का नोट लेके। मैंने दरवाजे पर आवाज सुनी कि कुन्नू रो रहा था। नासिरा के पापा उसे डांट रहे थे। कुन्नू कह रहा था, साहब नोट सचमुच कहीं गिर गया है, मैंने न कहीं खर्च किए हैं न ही किसी के पास रखा है। पर नासिरा के पापा कड़क कर बोले, झूठ बोलता है, जरूर इसने नोट किसी दोस्त को रखने को दिया है, भला ऐसा कहीं 50 का नोट। तभी मैं जोर से बोल पड़ी, अंकल जी, ये अभी मेरे घर आया था, इसका नोट मेरे दरवाजे के पास गिर गया था। फिर मैं सो गई थी और इसके बारे में मेरी मम्मी को भी कुछ नहीं पता। तो बच्चों, जब लेखिका नासिरा के घर के पास पहुंची तो उसने देखा कि नासिरा के पिताजी कुन्नू को डांट लगा रहे थे। कुन्नू कह रहा था कि उससे नोट कहीं गुम हो गया है, उसने कहीं खर्च नहीं किए, ना ही अपने किसी दोस्त के पास रखवाए हैं। लेकिन नासिरा के पिताजी उसकी बात पर यकीन नहीं कर रहे थे। लेकिन उसी वक्त लेखिका वहां जा पहुंची और उसने बोला कि ये नोट मेरे पास है। जब कुन्नू यहाँ आया था तो उसके पास से ये नोट गिर गया था और मैंने ये नोट अपने पास रख लिया और उसके बाद मैं सोने चली गई। इस बारे में मेरी माँ को भी कुछ नहीं पता। कुन्नू मेरे पैरों में लिपट गया और बोला, दीदी, आज आपकी वजह से मैं बच गया। मैं भी पश्चाताप महसूस कर रही थी तथा सोच रही थी कि यदि ईश्वर ने आज समय पर मुझे सद्बुद्धि न दी होती तो इस बेचारे का क्या हाल होता। उसके बाद मैं यही सोचती हुई अपने घर वापस आ गई। तो उसके बाद बच्चों, कुन्नू जो है लेखिका के पैरों से लिपट गया और बोला, दीदी, अगर आप आज नहीं होते तो ये मुझे घर से निकाल देते। उसके बाद लेखिका को भी पश्चाताप होता है और वो ईश्वर का धन्यवाद करती है कि उसको उन्होंने टाइम से सद्बुद्धि दे दी, जिसकी वजह से वो पैसे वापस लौटाने चली गई। उसके बाद वो अपने घर आ गई। लेख का सारांश, summary of the article. This chapter is an essay titled Paschatap, Repentance. It emphasizes the importance of acknowledging one's mistake and learning from them. तो बच्चों, हमने इसमें क्या पढ़ा? इसमें हमने जाना कि किस तरह लेखिका को जो है पश्चाताप होता है कि उसने जो है वो 50 का नोट अपने पास रख के बहुत बड़ी गलती कर दी है और उसकी वजह से कोई दूसरा भी जो है मुसीबत में आ गया है। और जैसे ही उसको इसका एहसास होता है वो फौरन अपनी गलती ठीक करने पहुंच जाती है और उसको ठीक करती है और अपनी गलती को भी मन ही मन एक्सेप्ट करती है कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। शब्दार्थ, वर्ड मीनिंग। रईस, अमीर, धनवान, रिच। निगाह, देखना, लुक। यकीन, भरोसा, विश्वास, ट्रस्ट। रोंगटे, रोमा, हाथों के बाल, बॉडी, हेयर। पश्चाताप,
पछतावा रिग्रेट, सद्बुद्धि सुमति अच्छी बुद्धि विजडम। उच्चारण करें प्रोनाउंस। कुन्नू फैक्ट्री, रोंगटे पश्चाताप, झूठ। अभ्यास एक्सरसाइज, जरा बोलिए स्पीकिंग स्किल्स, यानी हमें बोलकर उत्तर देने हैं। प्रश्न 1, दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। आंसर्स द गिवन क्वेश्चंस। क, लेखिका ने क्या मंगाया था? लेखिका ने चित्रकथा की पुस्तकें मंगवाई थी। ख, छुट्टी के दिन लेखिका क्या करना चाहती थी? छुट्टी के दिन लेखिका चित्रकथा पढ़ना चाहती थी। ग, नासिरा लेखिका को प्यार क्यों करती थी? नासिरा लेखिका को प्यार इसलिए करती थी क्योंकि उसके कक्षा में सबसे अच्छे अंक आते थे। घ, लेखिका का मन चित्रकथा में क्यों नहीं लग रहा था? लेखिका का मन चित्रकथा में इसलिए नहीं लग रहा था क्योंकि उसका मन 50 रुपए के नोट पे लगा हुआ था और वो सोच रही थी वो उस 50 के नोट का क्या क्या करेगी। जरा लिखिए राइटिंग स्किल्स। प्रश्न 2, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आंसर्स द गिवन क्वेश्चंस इन राइटिंग, यानी कि हमें लिखकर उत्तर देना है। क, दरवाजे की ओर लेखिका क्यों दौड़ पड़ी? दरवाजे की ओर लेखिका इसलिए दौड़ पड़ी क्योंकि दरवाजे पे कुन्नू चित्रकथा की पुस्तकें लेकर आ गया था। ख, नासिरा का जीवन लेखिका के जीवन से किस प्रकार भिन्न था? तो नासिरा जो थी वो एक रईस लड़की थी, उसके पापा जो है वो एक फैक्ट्री के मालिक थे, वहीं लेखिका एक मध्यम वर्ग की लड़की थी जिसके पिताजी ऑफिस में क्लर्क थे, इसलिए उन दोनों का ही जीवन जो है अलग था। ग, 50 रुपए का नोट मिलते ही लेखिका क्या कल्पना करने लगी? 50 रुपए का नोट मिलते ही लेखिका कल्पना करने लगी कि वो उस 50 रुपए के नोट का क्या क्या करेगी। सबसे पहले वो पेन खरीदेगी, उसके बाद वो सोडा पानी पिएगी और उसके बाद वो क्लिप्स खरीदेगी। प्रश्न 3, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फिल इन द ब्लैंक्स विद द गिवन वर्ड्स। तो हमें क्या करना है? फिल इन द ब्लैंक्स। क, नासिरा लेखिका की डैश थी सहेली। ख, दरवाजे पर लेखिका को डैश रुपए का नोट मिला 50। ग, नासिरा के पापा नासिरा को डैश लाकर देते थे पेंसिल। प्रश्न 4, दिए गए वाक्यों में सही कथन पर सही तथा गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाइए। मार्क द गिवन सेंटेंसेस एज ट्रू और फॉल्स। तो हमें क्या बताना है? सही और गलत। क, लेखिका को चित्रकथा पढ़ने का शौक था। सही। ख, नासिरा के पिताजी एक गरीब व्यक्ति थे। गलत। ग, कुन्नू लेखिका को सब्जी देने आया था। गलत। घ, चिल्लाने की आवाजें सुनकर लेखिका डर गई। सही। प्रश्न 5, सही मिलान कीजिए। मैच द करेक्ट पेयर्स। हमें क्या करना है? मिलान करना है। क, नासिरा सहेली। ख, बढ़िया चित्रकथा। ग, 4 पेन। घ, ईमानदार नौकर। ड़, 50 नोट। प्रश्न 6, दिए गए संकेतों के अनुसार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आंसर द क्वेश्चंस अकॉर्डिंग टू द गिवन हिंट्स। किसने कहा, किससे कहा, हु सेड इट एंड टू whom। तो हमें क्या बताना है? किसने कहा और किससे कहा। क, साहब नोट सचमुच कहीं गिर गया है। किसने कहा? कुन्नू ने कहा नासिरा के पिताजी से। ख, झूठ बोलता है, जरूर इसने नोट किसी दोस्त को रखने दिया होगा। तो ये किसने कहा? नासिरा के पिताजी ने कहा कुन्नू से। ग, अंकल जी ये अभी घर आया था, इसका नोट मेरे घर के दरवाजे के पास ही गिर गया था।
किसने कहा? लेखिका ने कहा नासिरा के पिताजी से। जरा सोचिए क्रिटिकल थिंकिंग। प्रश्न 7। प्रस्तुत अध्याय में लेखिका 50 रुपए का नोट मिलने के उपरांत विभिन्न प्रकार के स्वप्नों से भाव विभोर हो जाती है। तत्पश्चात कुन्नू की हालत देखकर वह उसे वापस कर देती है। यदि आप लेखिका की जगह होते तो क्या करते? सोच समझकर बताइए। In the presented chapter, the author, after finding a 50 rupee note, gets carried away by various dreams and then return it upon seeing Kunnu's condition. If you were in the author's place, what would you have done? Think and explain. तो बच्चों, इस चैप्टर में जब लेखिका को 50 का नोट मिला और वो अपने ही सपनों में खो जाती है, लेकिन जब वो कुन्नू की हालत देखती है तो 50 का नोट वापस कर देती है। उसी जगह अगर आप होते, आपको 50 का नोट मिलता और आप अपने दिमाग में जो है सपने बुन लेते कि मैं ये करूँगा वो करूँगा, लेकिन वहीं आपको पता चला कि कुन्नू की हालत जो है इस वजह से खराब है क्योंकि उसके बाद 50 का नोट खो गया है, तो आप क्या करते? आप अगर लेखिका की जगह होते तो आप क्या करते? आप वापस देते या नहीं, या फिर आप अपने जो है अपने लिए सामान खरीद लेते? उसका किस तरह के आपके विचार होते, आप बताएंगे इस प्रश्न के उत्तर में। जरा भाषा पर गौर कीजिए। लैंग्वेज स्किल्स। प्रश्न 8। दिए गए वाक्यों में कारक की पहचान कीजिए। आइडेंटिफाई द केसेस कारक इन द गिवन सेंटेंसेस। तो बच्चों हमें इसमें क्या बताना है? कारक बताना है। जैसे क, राधिका ने मधुर गीत गाया, तो इसमें है ने कारक और ये कौन सा है? कर्ता कारक। ख, विनय ने फीस माफी हेतु पत्र लिखा, तो इसमें भी ने है कारक और ये है कर्ता कारक। ग, मुझे रेलगाड़ी से जाना है, तो इसमें से है कारक और ये है करण कारक। घ, माँ करछी के द्वारा सब्जी बना रही है, ये है के और यहाँ पे होगा संबंध कारक। प्रश्न 9। दिए गए शब्दों से वाक्य निर्मित कीजिए। कंस्ट्रक्ट सेंटेंसेस यूजिंग द गिवन वर्ड्स। तो हमें क्या करना है? हमें शब्दों से वाक्य बनाना है। जैसे क, नासिरा, नासिरा लेखिका की अच्छी मित्र थी। ख, कुन्नू, कुन्नू नासिरा का नौकर था या कुन्नू नासिरा के यहाँ नौकर था। पश्चाताप, लेखिका ने पैसे वापस लौटाकर पश्चाताप किया। सद्बुद्धि, हमें सही समय पर अपनी सद्बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए। ऑफिस, लेखिका के पिताजी ऑफिस में क्लर्क थे।
प्रश्न 10, दिए गए प्रत्यय से दो दो शब्दों की रचना कीजिए। तो बच्चों हमें क्या करना है, यहाँ प्रत्यय है और दो दो शब्दों की रचना करनी है, जैसे क ता सफलता, एकता, ख इन लाइन, और पंडिताई। ग ऊ ऊन ऊपर, घ ई ईक, इमली। जरा रचनात्मक कार्य कीजिए, क्रिएटिव स्किल्स। प्रश्न 11, कोरोना काल में बहुत से मजदूरों को प्रवास करते हुए देखा गया। इस विषय पर आधारित आप कुन्नू के जीवन को किस प्रकार देखते हैं, अपने शब्दों में अभिव्यक्त कीजिए। ड्यूरिंग द कोरोना पीरियड मैनी लेबर्स वर सीन माइग्रेटिंग। बेस्ड ऑन दिस टॉपिक, हाउ डू यू परसीव कुन्नूज लाइफ, एक्सप्रेस इन योर ओन वर्ड्स। तो बच्चों, जब भारत में कोरोना वायरस आया था उस समय बहुत सारे लोगों को जो है अपना घर छोड़ना पड़ा, अपनी जॉब छोड़नी पड़ी, कोई अपने गांव चला गया या किसी की नौकरी ही चली गई। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आप कुन्नू की सिचुएशन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या उसका हल हो सकता है, आप सोचेंगे और इस प्रश्न के उत्तर में लिखेंगे। जरा दिमाग लगाइए, ब्रेनस्टॉर्मिंग एक्टिविटी। प्रश्न 12, प्रस्तुत पाठ में प्रयोग किए गए निम्न शब्दों का अर्थ बताइए। एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स यूज्ड इन द प्रेजेंटेड टेक्स्ट। तो बच्चों, ये कुछ शब्द दे रखे हैं जो कि इस पाठ में प्रयोग किए गए हैं, हमें इनका अर्थ बताना है। जैसे क नौकर, सेवक, या कर्मचारी। ख चित्रकथा, चित्रों के माध्यम से बताई गई कथा। ग यकीन, भरोसा। ग नियत, निश्चित। र क्लर्क, मुंशी या अफसर। तो बच्चों, इसी के साथ हुआ आपका ये पाठ पूरा। मिलती हैं अगली क्लास में।